अगर आप लोगों की गाड़ी में सीएनजी कंप्लीट भरी हुई है या आधी भी सीएनजी है, बट आपकी गाड़ी सीएनजी पे नहीं स्टार्ट हो रही है या सीएनजी पे कन्वर्ट नहीं हो रही है, चल नहीं रही है, तो क्या ऐसी एक छोटी सी सिली मिस्टेक हो सकती है। एक बार देखो ऑलरेडी कम हो गया, पहले 4 थे, अब एक बार और कम हो गया। अब देखो चलते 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 क्या होगा, बार जो है वो धीरे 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 खत्म होते जा रहे हैं। अब ये भी आप लोग देखना, ये देखो ये लास्ट वाला बार भी खत्म हो गया। अपना जो ये बूट है ये खोल लेना है। यहाँ पे देखो ये जो है ना, यहाँ पे जो जैसे स्टार्ट करूँगा देखो कंप्लीट बार आ गए, जो 4 के 4 बार जो शो रहे थे, 1 2 3 4। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आप लोग एक सीएनजी गाड़ी चलाते हो, आपके पास कोई सी भी कंपनी की सीएनजी गाड़ी है, उससे फर्क नहीं पड़ता कौन सी भी कंपनी की है, कौन सा भी मॉडल है, अगर सीएनजी गाड़ी चलाते हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। पूरी वीडियो तो जरूर देखना। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोगों की गाड़ी में सीएनजी कंप्लीट भरी हुई है या आधी भी सीएनजी है, बट आपकी गाड़ी सीएनजी पे नहीं स्टार्ट हो रही है या सीएनजी पे कन्वर्ट नहीं हो रही है, चल नहीं रही है, तो क्या ऐसी एक छोटी सी सिली मिस्टेक हो सकती है, या कोई कभी छेड़छाड़ कर दे, कभी कोई मजाक कर दे, या कभी गलती से हो जाए, तो आप लोगों को एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगा। सबसे पहले आप लोगों को वो चीज चेक करनी है। अगर वो चीज ओके है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो चीज ओके होने के बावजूद भी, वो ट्रीटमेंट होने के बाद भी आपकी गाड़ी सीएनजी पे स्टार्ट नहीं हो रही है, इसका मतलब कोई ना कोई फॉल्ट है, फिर तो आपको सर्विस स्टेशन पे जाना पड़ेगा। बट स्टार्टिंग में आप लोगों को वो जरूर चीज जो है वो चेक कर लेनी है अपनी गाड़ी के अंदर ही, ठीक है। तो पूरी वीडियो एंड तक जरूर देखना होगा। जानकारी पसंद आती है प्लीज वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब लोग जरूर कर लीजिएगा। अब देखो आप लोगों को यहाँ दिखाता हूँ। देखो जैसी मेरी गाड़ी टाटा पंच सीएनजी है, ऊपर यहाँ आप लोग इंडिकेटर देख रहे होगे सीएनजी का, ठीक है। एक बार खत्म हुआ है, इसका मतलब सीएनजी जो है लगभग सिलेंडर में वो है कंप्लीट भरी हुई है, ठीक है। अब मान लो इतनी आपको पता है कि सीएनजी है, उसके बाद भी जो है वो सीएनजी पे गाड़ी कन्वर्ट नहीं हो रही है, वो चल नहीं रही है, तो इसका मतलब हमें सबसे पहले क्या एक चीज चेक करनी है, वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। 4 बार ये शो कर रहा है, 1 खत्म है, ठीक है, और यहाँ पे ग्रीन कलर का इंडिकेटर भी है, ठीक है। अब मैं दोबारा से वीडियो स्टार्ट करता हूँ, और एक मैजिक देखना कि सीएनजी के जो बार है ना वो कैसे कम होते चले जाते हैं। आपको क्या इंडिकेशन मिलता है चीज से कि गाड़ी में सीएनजी इंस्टेंटली कैसे खत्म हो रही है। गाड़ी मेरी ऑफ हो चुकी है, अब मैं गाड़ी को ना दोबारा से स्टार्ट करता हूँ। देखो अभी इग्निशन मोड पे है, और यहाँ पे ग्रीन कलर की ये लाइट जो है जल गई है, इसका मतलब गाड़ी जो है वो सीएनजी पे स्टार्ट होगी। और सामने देखो 1 2 3 4 जो बार मैंने आपको शो किए थे वो भी शो कर रहा है, ठीक है। अब देखो गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। देखो गाड़ी स्टार्ट की, अब गाड़ी स्टार्ट हो गई है सीएनजी पे, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। अब यहाँ से मैं अपनी गाड़ी जो है वो चलाना स्टार्ट करता हूँ। देखो ठीक है, गाड़ी चला रहे हैं, कोई नहीं, आपकी जर्नी स्टार्ट हो रखी है, तो आप मैजिक देखना। देखो एक बार देखो ऑलरेडी कम हो गया, पहले 4 थे, अब एक बार और कम हो गया। अब देखो चलते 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 क्या होगा, बार जो है वो धीरे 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 खत्म होते जा रहे हैं। देखो मीटर पे ही मेरा फोकस है, कैमरा वहीं पे है, देखो राइट। अब ये 2 बार बचे हैं, अब ये भी आप लोग देखना। ये देखो ये लास्ट वाला बार भी खत्म हो गया। अब ये लास्ट वाला बार बचा है, ई वाला, ठीक है, मतलब एम्प्टी। यहाँ पे अभी इंडिकेटर देना शुरू कर देगा, सायरन देना शुरू कर देगा कि गाड़ी में सीएनजी वो खत्म हो गई है। भाई एकदम से आप सोचोगे यार ये क्या हुआ, कल परसों तो सीएनजी भरवाई थी। अब देखो इंडिकेटर देना शुरू कर दिया, यहाँ पे अभी भी स्टिल जो है एलईडी जो है वो जल रही है ग्रीन कलर की, ठीक है। थोड़ी सी सीएनजी बची है, अब देखना, ओहो अब यहाँ पे देखो ये खत्म हो गया, इसका मतलब मेरी गाड़ी जो है वो पेट्रोल पे शिफ्ट हो गई है। वहां पे देखो जो ई का साइन बन के आ रहा था वो बिल्कुल एम्प्टी पे आ गया। अब देखो आपको एक चीज दिखाता हूँ। देखो गाड़ी मैंने ऑफ किया, ठीक है, आपको चेक क्या करना है वो मैं दिखाता हूँ। देखो अपना जो ये बूट है ये खोल लेना है। यहाँ पे देखो ये जो है ना, यहाँ पे जो सीएनजी के सिलेंडर है वो उठाने, यहाँ पे आप लोगों को चेक करना है। अब जैसे ये गाड़ी ट्विन सिलेंडर की है, यहाँ पे इसकी वॉल्व दे रखी है, शट ऑफ वॉल्व। इसका मतलब क्या हुआ, देखो अगर ये क्लॉकवाइज घूमी हुई है तो इसका मतलब जो सीएनजी वॉल्व है, जो शट ऑफ वॉल्व है वो ऑफ है, राइट। इसका मतलब यहाँ क्या हुआ, ये जो मेरी वॉल्व है ये ऑफ की डायरेक्शन में। अब मेरे को इसको घुमा देना, ये देखो घुमा दिया, आवाज़ आई। अब देखो एंटी क्लॉक घुमाया, अब इसी प्रकार से ये देखो ये शट ऑफ वॉल है, ये भी ऑफ है, इसको भी मेरे को एंटी क्लॉक घुमा के देखो आवाज़ आई। इसका मतलब अब जो ये वॉल्व है ये मैंने ओपन कर दी है, अब सीएनजी की जो सप्लाई है वो चालू हो गई है। तो कभी कभी ऐसा होता है कि अगर आपने कहीं सर्विस स्टेशन पे गए, वहाँ उसने चेक किया या वो ऑन करना भूल गया, आपको भी ध्यान नहीं रहा, होता है कभी कभी जल्दी में, या कभी किसी ने घर में शरारत कर दी कि भाई शट ऑफ वॉल ऑफ कर दी, कुछ भी काम हो सकता है, या कभी किसी ने गलती से हो गई है, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कभी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब पीछे से शट ऑफ वॉल ही बंद हो गई है तो सीएनजी की सप्लाई नहीं आएगी। तो इग्निशन मोड पे डालूंगा,
ग्रीन कलर की लाइट आ गई है। और यहाँ पे भी आप लोग देखो, ये जैसे स्टार्ट करूंगा देखो कंप्लीट बार आ गए, जो 4 के 4 बार जो शो हो रहे थे, 1 2 3 4, गाड़ी भी मेरी जो है वो सीएनजी पे चल गई है। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, सीएनजी की जो सप्लाई थी वो वापस से दुरुस्त हो गई है, राइट। और अगर ये दोनों चीज चेक कर ली, इसके बाद भी आपकी गाड़ी सीएनजी पे नहीं चल रही है, फिर तो कोई ना कोई टेक्निकल एरर है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ना आजकल गाड़ियों में क्या होता है कि आपकी गाड़ी जो है वो सीएनजी पे नहीं चलती है, वो ऑटोमेटिकली पेट्रोल पे शिफ्ट हो जाती है। तो आपको सबसे पहले जाके क्या करना है, सर्विस स्टेशन पे जाके अपनी गाड़ी चेक करा लेनी है। कभी भी उसको कन्वर्ट करने की कोशिश मत करना भाई, कुछ मिस हैपनिंग हो सकती है, राइट। दोस्तों ये एक छोटी सी वीडियो थी। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब लोग जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच। जय हिंद।